तो जब भी आप ट्रेन में यात्रा करते हैं तो आपने बहुत बार लगभग हर स्टेशन में एक FM लिखा हुआ देखा होगा। ये एक सीमेंट की पट्टी पर लिखा रहता है और आपके मन में ये डाउट ज़रूर से आता होगा कि FM का मतलब क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं, FM का मतलब होता है फाउलिंग मार्क। अब आप सोच रहे होंगे कि फाउलिंग मार्क क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि एक मार्किंग रहती है जो कि कोई भी दो लाइंस के बीच में रहती है और ये मार्क कोई भी ट्रेन को साइड कोलिजन होने से बचाता है। मतलब कि जो भी ट्रेन लूप लाइन में जाती है या फिर किसी और लाइन में जाती है तो उस ट्रेन को हमेशा फॉलिंग मार्क के आगे खड़े होना चाहिए। तो ये चीज़ गार्ड सुनिश्चित करता है उसे देख के, और अगर वो ट्रेन फॉलिंग मार्क के आगे नहीं जाती है इसका मतलब है कि अब उस ट्रेन का साइड कोलिजन होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो वैसे में लोको पायलट को गार्ड बोलता है कि आप इस ट्रेन को थोड़ा सा और आगे ले लीजिए। तो अब आप समझ गए होंगे कि फॉलिंग मार्क का मेन काम है साइड कोलिजन्स को बचाना, और हर ट्रेन को इस मार्क के आगे ही खड़ा होना पड़ता है वरना साइड कोलिजन्स हो सकते हैं।